पुरानी हवेली का रहस्य। उत्तर भारत के एक छोटे से गांव में एक पुरानी वीरान हवेली थी। लोग कहते थे कि वहां कोई नहीं रहता, लेकिन रात को अक्सर वहां से किसी औरत के रोने की आवाजें आती थीं। गांव वालों ने उसे चुड़ैल की हवेली नाम दे दिया था। एक दिन शहर से आए एक नौजवान पत्रकार राहुल ने इस कहानी की सच्चाई जानने का फैसला किया। कैमरा और टॉर्च लेकर वह रात 12 बजे हवेली में दाखिल हुआ। हवेली के अंदर सब कुछ धूल से ढका था। पुरानी तस्वीरें, टूटी कुर्सियां और जाले। तभी उसे ऊपर के कमरे से किसी के चलने की आवाज आई। टक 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 टक। राहुल धीरे धीरे सीढ़ियों की ओर बढ़ा। उसका दिल जोर से धड़क रहा था। जब वह ऊपर पहुंचा तो उसने देखा एक पुरानी सफेद साड़ी में लिपटी औरत एक आईने के सामने खड़ी थी। उसके चेहरे पर कोई भी झलक नहीं थी, बस एक गहरी खाली नजर। राहुल कांपता हुआ बोला, कौन हो तुम? औरत ने धीरे से मुड़कर कहा, मैं वही हूं जिसका कत्ल इसी कमरे में हुआ था, और मेरा कातिल आज भी जिंदा है। अचानक दरवाजा अपने आप बंद हो गया। राहुल की टॉर्च बंद हो गई, कैमरा गिर पड़ा, और अगली सुबह हवेली के बाहर सिर्फ राहुल का टूटा कैमरा मिला। लेकिन राहुल कभी नहीं मिला।